फ्रिज वर्सेस घड़ा। मैं हूँ फ्रिज और मैं हूँ घड़ा। जो मेरा यूज करते हैं वो वीडियो को लाइक करे और चैनल को सब्सक्राइब ठोके, और जो मुझसे पानी पीते हैं वो कमेंट करे। लेट्स सी कौन जीतेगा। मेरा आविष्कार हुआ 1918 में और मेरा 10th BC में हुआ था। मैं घड़े से ज़्यादा पानी ठंडा कर सकता हूँ और साथ ही मुझ में बर्फ़ बना सकते हो। मैं पानी को ज़्यादा ठंडा नहीं कर सकता, लेकिन मेरा टेस्ट सबसे हटके होता है। स्कोर 1-1। मुझे खरीदने के लिए आपको चाहिए 10,000 रुपये, लेकिन मुझे आप 100-150 रुपये में खरीद सकते हो, और मेरा पानी फ्रिज के पानी से ज़्यादा सेहतमंद होता है। स्कोर 2-3। वैसे आप किस में पानी पीते हो, घड़ा या फ्रिज? कमेंट में ज़रूर बताना।